सच बताऊं, सांभर बनाना मुझे पहले थोड़ा टायरिंग और कॉम्प्लिकेटेड लगता था। फिर मैंने इस तरह बनाना स्टार्ट किया। कुछ स्पेशल नहीं किया, बस वही स्टेप्स फॉलो किए जो बिना कॉम्प्लिकेट किए इजीली हो जाए। पर टेस्ट ऐसा आता है ना कि लगता है इसको कल भी खा सकते हैं। और जब खाना रोज़ खाया जा सके तब समझ आता है कि रेसिपी सही है।